भाई अगर मुझे कोई दिक्कत हो, मैं आपको बोल रहा हूं, आप एक बार शांत रहना। मैं कोशिश करूंगा खुद की एनर्जी से भगवान को याद करके, अगर मुझे कोई दिक्कत हुई तो। ठीक है? दोस्तों, जिंदा लेट गया हूं, जिंदा। किसी ने करके नहीं दिखाया, मैंने करके दिखाया ये। अभी तक कोई दिक्कत नहीं हो रही, कुछ भी नहीं है। कोई है जो मुझे नुकसान पहुंचा सकता है तो पहुंचाए। भाई भाई ठीक हो? भाई एकदम से यार किसी ने। ठीक हूँ, मैं ठीक हूँ। आवाज आई, आवाज भाई, रोने की आवाज। उस साइड आओ। आओ भाई, इस साइड आओ आप। एक बार कैमरा घुमा के चारों तरफ दिखा दो। बॉडी जरूर भारी हुई है दोस्तों, ऐसा लगा कि एकदम से कोई ऊपर आया हो। दोस्तों, यहां पर मैंने जो फील किया वो आपके सामने ही। दूसरी जगह चलते हैं, इस जगह। मेरे रिस्क पे मैं कर रहा हूं, मैं साफ बोल रहा हूं। अब भाई इस साइड आ जाओ।